नमस्कार। इजी आयुर्वेद में आपका स्वागत है। आज का सवाल है, मैं 5 साल के बच्चे को उसकी इम्यूनिटी और श्वसन समस्या के लिए तुलसी को कितने मात्रा में, कितने समय तक और किस रूप में दे सकता हूँ। पवित्र तुलसी एक ऐसा पौधा है जिसका शुभ आध्यात्मिक मूल्यों के साथ साथ औषधीय गुण से भी संपन्न है। तुलसी का वानस्पतिक नाम ओसिमम सैंक्टम है। विल्वाड़ी गुलिका, त्रिभुवन कीर्तिरस, मानसमित्रवटी, मुक्तादि महांजन, मुक्ता पंचामृत रस आदि आयुर्वेदिक औषधियों में तुलसी एक महत्वपूर्ण घटक के रूप में शामिल है। धन्वंतरि निघंटु के अनुसार तुलसी लघु रूष्णा च रूक्षा कफ विनाशिनी, क्रमिदोषम निहंत्येष रुचिकृत वहनी दीपनी। इसका मतलब है कि तुलसी लघु, हल्का, आसानी से तुलसी पच जाती है। उष्ण, गरम, रूक्षा, सूखा, कफ विनाशिनी, कफ को शांत करता है। क्रमिदोषम निहंती, एंटीमाइक्रोबियल। रुचिकृत, अरुचि से राहत मिलती है। वहनी दीपनी, पाचन शक्ति सुधारती है। मनुष्यों में इसकी नैदानिक प्रभावकारिता और सुरक्षा का मूल्यांकन करने के लिए तुलसी पर एक शोध अध्ययन किया गया है। पवित्र तुलसी गर्म होने और तीखा स्वाद होने के कारण कफ जनित रोगों में बहुत उपयोगी है। यह संक्रामक रोगों में बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें रोगाणुरोधी क्रिया होती है। इसलिए तुलसी का प्रयोग आमतौर पर श्वसन विकारों के इलाज के लिए किया जाता है, खासकर बच्चों में। अब सवाल यह है कि तुलसी 5 साल के बच्चे को कैसे दी जा सकती है। बारिश और सर्दी के मौसम में जब सांस की बीमारियां ज्यादा होती है तो आप तुलसी का पत्ता 1 चुटकी हल्दी पाउडर और काली मिर्च पाउडर के साथ 1 चम्मच शहद मिलाकर दे सकते हैं। इसे 2 सप्ताह तक की अवधि के लिए दिया जा सकता है। इस घरेलू उपाय के गर्माहट के कारण आप 2 सप्ताह तक ही इस दवाई को दे सकते हैं। इसके गर्म और तीखे स्वभाव के कारण बच्चों में इसकी या किसी भी जड़ी बूटी की दीर्घकालिक उपयोग की सिफारिश नहीं दी जाती है। हिमालय, MVM, बेसिक आयुर्वेद आदि कई आयुर्वेदिक फार्मा कंपनियां तुलसी सिरप का उत्पादन करते हैं, जो प्रतिदिन 2 से 5 ml की छोटी खुराक में बच्चों में फायदेमंद हो सकती है। यदि आप 2 सप्ताह से अधिक उपयोग जारी रखना चाहते हैं तो आयुर्वेदिक चिकित्सक से परामर्श करना बेहतर है। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। आयुर्वेद के प्रचार प्रसार के हमारे इस प्रयास को प्रोत्साहित करने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाइए। यदि आप चाहते हैं कि हम किसी भी प्रश्न का उत्तर दें तो आप कमेंट कर सकते हैं। अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं। नमस्कार।